नमस्कार, वेलकम टू सुधा नेचुरल हीलिंग। आज हम बात करेंगे कोल्ड, कफ और थ्रोट इन्फेक्शन, फीवर जो भी हो, ये सब के बारे में हम जानेंगे। और छोटे छोटे बच्चों, एक दिन के बच्चा हो या एक महीने का बच्चा हो, जो भी हो, छोटे छोटे बच्चों को हम कैसे ट्रीट करेंगे ये जानेंगे आज। ठीक है, ये देखिए, मैंने पहले वीडियो में फुट रिफ्लेक्सोलॉजी के बारे में आपको बताया था। उसी फुट रिफ्लेक्सोलॉजी यूज़ करते हुए मैंने ये प्रोटोकॉल दे रही हूँ। ठीक है, ये देखिए, ये पाँव में, एक छोटे बच्चों के पाँव में हम यहाँ ऐसे ट्रीट करेंगे तो बहुत जल्दी उनको राहत मिलेगी। अगर बच्चे को थोड़ा सा नाक में बह रहा है, थोड़ा सा कोल्ड है, बस सिर्फ कोल्ड है, तो आप एक काम कीजिए, सिर्फ ये नोज रिफ्लेक्स में आप स्काई ब्लू और येलो डाल सकते हो। नहीं, पूरा थ्रोट ही खराब है और कफ भी है, कोल्ड भी ज़्यादा है, तो आप ये थ्रोट में स्काई ब्लू और लंग रिफ्लेक्स में स्काई ब्लू, ऑरेंज एंड रेड, जैसे मैंने दिखाया है सेम वैसे ही आप लगा दीजिए। और लिवर और स्टमक रिफ्लेक्स में भी आप स्काई ब्लू लगाइए ताकि आगे फ्लम फॉर्म ना हो। ठीक है, फ्लम फॉर्म करना वो स्टॉप करता है, डाइजेशन इम्प्रूव करता है। ठीक है, अभी अगर थोड़ा सा बुखार भी है तो मैं क्या करूँ, उसके लिए मैं बताती हूँ। ये देखिए, ये पूरा सारे के सारे फिंगर टिप्स में मैंने ब्लैक डाला है, सॉरी टोस टिप्स में ब्लैक डाला है। सारे के सारे टोस में, एड्ज में, टिप्स में आप ब्लैक डाल दीजिए ताकि बुखार कम हो जाएगा। ठीक है, ये सब करने के बाद अगर आपको लगे कि नहीं कम हो रहा है और भी थोड़ा ज़्यादा है, तो आप एक काम कीजिए, यहाँ पे जो लंग रिफ्लेक्स मैं दिखा रही हूँ, यहाँ पे आप विक्स अप्लाई करके थोड़ा ज़्यादा ही, थोड़ा इतना सा विक्स वहाँ पे स्प्रेड कर दीजिए और बच्चे को सॉक्स लगा दीजिए। ठीक है, इससे बहुत जल्दी लंग्स उसका वार्म होता है और जल्दी से सर्दी जुकाम कम हो जाएगा। ठीक है, वो भी कर सकते हैं। और एक चीज़ है, गार्लिक जो है, गार्लिक लेके आप गार्लिक या अदरक भी ले सकते हो या लहसुन भी ले सकते हो। उसका थोड़ा सा ऐसे प्रेस करके उसका थोड़ा सा जूस, जैसे आपको उसका जूस फिंगर में टच होगा, वो जूस उस यहाँ लंग रिफ्लेक्स में उसको लगा दीजिए। जस्ट अप्लाई कीजिए, वो जूस को अप्लाई कीजिए, उससे भी उसका लंग्स बहुत वार्म हो जाएगा और जल्दी से सर्दी जुकाम कम हो जाएगी। ठीक है, ये भी कर सकते हो। और अगर आपको लगे कि नहीं और भी है, थोड़ा है, तो आप उसके लिवर 3 और K3 पॉइंट को जस्ट हल्का सा ऐसे प्रेशर दीजिए, हल्का सा प्रेशर दीजिए 10-10 बार। ज़्यादा मत कीजिए क्योंकि बहुत छोटे बच्चे होते हैं, उनका बहुत जल्दी से उनका रिएक्शन हो जाता है। उतना ज़्यादा प्रेशर भी मत दीजिए और ज़्यादा बार प्रेस करने का भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, लिवर 3 और K3 को आप हल्का सा प्रेस कर सकते हो। और एक चीज़, अगर थोड़े बड़े बच्चे हैं और कम नहीं हो रहा है, तो आप 1-2 पेपर सीड्स भी ये लंग रिफ्लेक्स में रख के आप टेप लगा सकते हो, वो भी कर सकते हो। ये ऐसे मैं बोल रही हूँ, ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, बड़े भी ये पाँव में ट्रीटमेंट ले सकते हो। इवन मैं भी लेती हूँ। अगर मुझे बहुत ज़्यादा ज़ुकाम है
तो मैं क्या करती हूँ, मैं भी विक्स अप्लाई करके सॉक्स लगा लेती हूँ। ठीक है, ये सबके लिए काम करेगा, छोटे से बच्चे से लेके बड़ों तक सबके लिए काम करेगा। ये आप कर सकते हो। इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ। हम एक बार एक टेम्पल के क्यू में खड़े थे, बहुत देर से एक बच्ची रो रही थी, बहुत छोटी बच्ची थी, 2 साल की होगी शायद, 1.5 2 years की बच्ची थी, बहुत रो रही थी। मैंने पूछा क्या हुआ, तो उन्होंने कहा उसको सर्दी ज़ुकाम बहुत है और उसको नींद आ रही है, वो सो नहीं पा रही है, उसका रेस्पिरेशन नहीं हो रहा है, रेस्पिरेशन ठीक तरह से नहीं हो रहा है, इसीलिए वो सांस ही नहीं ले पा रही थी, तो इसलिए बहुत ज़ुकाम था, इसलिए रो रही थी। तो मेरे पास ना कलर्स था, कुछ भी नहीं था, हम तो टेम्पल के क्यू में खड़े थे। तो मैंने क्या किया, उनको बोला कि एक देखिए, आप दोनों हाथ में ये लंग रिफ्लेक्स को आप थोड़ा मसाज ऐसे प्रेस करते रहिए, 5 मिनट तक कीजिए, उसको आराम मिलेगी इससे। तो वो ऑलमोस्ट 2-3 मिनट में ही उसको थोड़ा आराम मिला और वो बच्ची सो गई, और उठने के बाद वो आराम से फ्रेश उठी और थोड़ा खा भी पाई वो। तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ, थोड़े से प्रेशर में क्या होगा, आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिए, ये थोड़े से प्रेशर देने से भी बच्चों को बहुत राहत मिलती है। बच्चों का सिस्टम जो है वो बहुत प्योर होता है, बहुत जल्दी असर करता है। ठीक है, ये वीडियो मैं छोटे से छोटे बच्चों के लिए ही बना रही हूँ। ये सिर्फ आप मत देखिए, इसको बहुत सारा फॉरवर्ड कीजिए, सबको भेजिए। मैं बच्चों को मेडिसिन देने से बचाना चाहती हूँ, जितना तक हो सके उतना हम बच्चों को मेडिसिन ना दें और नेचुरली हील करें, तो वो उनके लिए बहुत बेटर है। ठीक है, प्लीज़ like, share and subscribe my channel. Thank you.